Don't forget to subscribe and press the bell icon to never miss a video from testbook.com. Good evening, all of you. So I welcome you to this class for Science 2. So hopefully I'm audible, visible. Just मुझे बता दीजिए कि क्या मैं audible हूँ, visible हूँ? Am I audible, visible to you? Yeah. So आज हमारी class it's all on the Science 2. तो जल्दी से ये session तब तक अपनी दोस्तों के साथ share कर ले and we will be quickly starting our class. Okay. चलिए जल्दी से बता दीजिए. ओके सो जुड़ चुके हैं काफी लोग. यस वेरी गुड. करिश्मा, अरुण केशव, यस हेलो. ओके मैं आई एम गुड, आई एम गुड. हेलो ऑल ऑफ यू. हेलो. ओके इट्स योर फर्स्ट क्लास. So those who have its first class, we always conduct the MCQs. So today is a science 2. We have conducted science 1 yesterday. So today we are doing for science 2 and I'll be covering your polity which is remaining. Okay? So polity 1 and polity 2. Don't worry. Okay? So with this, chalo, let's start the one, the first question. So what is the study in ornithology? Basically, what is study in ornithology? So tell me what is it? Come on, jaldi se. Tell me. Yes, answer is study of birds. Very good, Arun Keshav and all other good. So very, very basic question. Such question will be there. Now, the time period of a pendulum when it takes to the moon will be. So will the time period of the pendulum change if you take to the moon? Will it change? So will the time period of the pendulum change? Tell me. Will it change? Answer is, it will, what will happen on the moon? It will increase. Time period of the pendulum will increase on the moon. Why? Aisa kyun hoga? Why it will happen? Come on, fatafat. Yes, people are answering, I'm happy. Okay, on time you're coming. Because there is a factor of gravitation in it. Okay, so because of that ideal time period, okay, because of the mass. So, it depends upon the length of the string and acceleration due to gravity. Okay, and hence it will change. Okay, because the acceleration due to gravity at moon is 1/6. Right? Chalo, next. The magnitude of gravitational force will be equal to what? The magnitude of gravitational force will be what? So we know that force is mass into acceleration. So F is equal to ma. Which of the following? What is the answer? Yeah, tell me. Skip. Achha, you are skipping the question. Product of mass and acceleration, very very easy. F is equal to ma, father is equal to ma. ऐसे याद रखना है, ठीक है? Force is equal to mass into acceleration. The magnitude of gravitational force will be equal to, so what is it? So see, it is nothing but a mass into how much is the acceleration due to gravity. Answer is very very clear, simple, right? Okay. In exam, don't worry. For the GK part, the general awareness, the question will be simple in nature, whereas the physics will be different. Okay, that you have to study. Now, what is the unit of specific heat capacity? Specific heat capacity. Again. Okay.
So previous classes की PDF, if it is not available, I will definitely ask them to do so. ठीक है, by today itself. It is joule kilogram, that is joule per kilogram per k. Okay, so that is one. चलो जल्दी से option 1, 2 tell me the answer. So what is that actual specific heat? What is specific heat? It is whatever the heat, it is that temperature required to, it is the amount of energy or heat required to raise the temperature by 1 degree Celsius. Okay, this is the specific heat. Okay, so that is a specific heat one. And the unit is joule per kilogram per Kelvin. Okay, unit mass by unit degree temperature. Which of these is does not have optical lens? Which of these does not have an optical lens? Where is Jatindeep Singh? He is not there. Microscope, periscope, periscope, telescope or stethoscope. Optical lens nahi hota hai. Kis mein nahi hota? Do not have optical lens. Very, very logical question. Stethoscope. Because it is used to hear, listen to your beats, right? So it is used, right, to the sound of a human or animal body, like heartbeat. Whereas microscope, periscope, this is used, and telescope, they have the lens. Periscope uses two mirrors, okay? So this was a very common sense question. Very nice, good, good. Those who have given the stethoscope, good. By the way, guys, do share the sessions. Please, some people might not be knowing that the class today is at 5:30 p.m. Arun and all others, please till then share the class. So Krishnamurthy, Arjun, Arun, come on, patafat, and Narendra Yadav ji. Then Abhinav, come on. Chalo, jaldi se, do share the session, okay? Chaliye, next question. What type of lens is used to correct the vision of a person suffering from myopia? Now these are the typical myopia and hypermetropia. Okay, so what type of lenses are required in these two? Okay, so what is the answer? Come on. Myopia. It is convex, concave, crossed, cylindrical. Myopia means what? What is myopia? So basically concave and convex. Okay, this is a concave. So it is used to diverge. Okay, so basically after concave lens, it is used to diverge the one. Okay, diverging lens. Basically it is a diverging lens. It expands your vision. And it is used. Myopia, dur ka jab nahi dikhai deta hai. Okay. So what is used is concave lens. So simple say myopia concave lens, hypermetropia convex lens. And presbyopia two lenses. Pres means both, when you have both the issues. Okay, near and far away. Dash is the study of viruses. Very, very easy. This question can be there. Study of viruses. Easy question, laddu sawal, virology. Then what is mycology? It is the study of, mycology is the study of fungus. Protozoans, the study of protozoa is protozoology and parasites, parasitology. That is easy, okay? So mycology is about fungi and protozoans, this is what? Virology, easy. Chalte hai next. What disease is caused by insulin deficiency? What disease is caused by insulin deficiency? Diabetes mellitus. Insulin, it is very, very clear. Okay? So we call it because of the deficiency of insulin, we diabetes. Okay. And what is insulin? It is nothing but a hormone.
peptide hormone. Okay, what is insulin? Simple question can be there. So it is a peptide hormone. Chalo, next. Which of the below is not a part of five kingdom classification? Yesterday we have seen such question. Come on now, answer it. Animalia, Protistia, Fungi, Protozoa. Which of the following is not the classification? Come on, guys. Very good. Neetu, Arun, Venugopal, Manishwari, Chanchal. Very good. Amol. Yes, Amol is there. Come on. Protozoa. It is not. So, Animalia, Protistia, Fungus. And what do we have? Plantili. Right? So, yesterday we have seen the kingdoms. What else? Chale. Let's go to the next. Come on. Dash is used in periscope. Okay, so periscope. What is used in periscope? Plane mirror, prism, concave lens or convex lens? Kya use hota hai periscope mein? What is used in periscope? कहाँ होता है ये पेरिस्कोप यूज? दिस इज यूज्ड इन सबमरीन्स. दिस पेरिस्कोप इज यूज्ड इन सबमरीन्स. दोज हु आर इनसाइड कैन सी व्हाट इज एट द सरफेस ऑफ द वाटर. ठीक है, सो पेरिस्कोप्स मेक्स यू एबल टू सी दिस वन. सो बेसिकली इट कंसिस्ट ऑफ आउटर केस. सो वो क्या क्या होता है पेरिस्कोप में? प्लेन मिरर. ठीक है, पेरिस्कोप हैज अ प्लेन मिरर थ्रू विच यू आर एबल टू सी. ओके, because of that reflection of light you are able to see what is there at the top. So very very simple. Plane mirror, periscope, what is the application? Submarines. This way you have to remember the everyday chemistry, biology, and everyday chemistry and everyday biology will be asked in the exam. Which of the following measures the amount of heat radiation? Bolometer, chronometer, dynamometer, odometer. Answer is bolometer. ठीक है, amount of heat radiation bolometer. Remember, it's a important thing. It is the bolometer which measures the amount of heat radiation. Dash is the second largest animal phylum. Second largest animal phylum. पशु संघ दूसरा सबसे बड़ा पशु संघ है. Which is that? Very very typical question. Tell me. Mollusca. ठीक है, any example of mollusca? Can you give me any example of mollusca? Come on. Torque. Very good, Sunil Sahu. Oh, चलो चलो, come on people. चलो बताइए जल्दी mollusca. Any example of mollusca? जल्दी से बताओ. सेकेंड सबसे बड़ा है. ओके, सिमेट्रिकल होते हैं मॉलस्कास. ओके, जैसे हमारा प्यारा स्नेल ऑक्टोपस. ओके, ठीक है. वन बार इज इक्वल टू डैश पास्कल प्रेशर. वन बार इज इक्वल टू हाउ मच पास्कल? सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ. लड्डू सवाल. Unit of pressure, that is nothing but force exerted per unit on area. Okay, so whatever per unit is the one. Jaldi se batao, force exerted per unit area. So how much? It is 1 lakh. So 1 bar is equal to 1 lakh pascal.
We have seen, where do we see bar? When we see isobars, what do we mean by isobar? It's a geographical term. Iso means same. So it is a line joining the areas of equal pressure. Okay, so it is a line joining the areas of equal pressure. That is isobar. Halophytes are the plants that grow in. What are halophytes? Halophytes are the plants that grow in fresh water, cold water, ponds or salt water. So what are halophytes? Salt water, halophytes. Halo means salt loving. Okay. So basically saline, haline. Whenever you will see the word haline, it will be salt loving. So halophytes, salt loving. Okay. Dash is the commercial unit of energy. Commercial unit of energy. Kilowatt, watt hour, kilowatt hour, ya joule. Chaliye. All of you do answer. Come on Arjun, Neetu, Krishna, share with your friends, Arun. Chaliye jaldi se. Okay, very good. Kilowatt. Kahan humne dekha tha? Nuclear energy. Matlab jo electricity bhi produce hoti hai, it is as per kilowatt hour, KWH. Very nice. Good observation. Aisa hi common sense use karna. Okay, theek hai, kilowatt hour. Next. The value of 100 degree Celsius temperature in Kelvin is equal to 100 degree Celsius is what? 373 Kelvin, 273, 73 or 373? Good, good, good. Come on, guys. What is the answer? 373. 1 degree Celsius is equal to 273 plus 100 is 373. Logic. In a uniform circular motion, what happens? Velocity is constant. Uniform circular motion. Okay. Uniform circular motion. Velocity is constant. Distance is constant. Displacement is constant or speed is constant. What is constant? So tell me. What is constant? Speed is constant. Okay? Uniform, when we talk about uniform circular motion, speed is constant. Anyone can tell me the formula? What is the formula? As it is said, the uniform, you know, uniform means the scalar, speed is a scalar quantity. So it is constant when you talk about uniform circular motion. Okay, it's the scalar quantity which is constant. Chaliye. Next, which hormone regulates the calcium balance? Which hormone regulates calcium balance? Relaxin, allantoin, estrogen, calcitonin. Chiri, come on. Good, good, good. Nikhil, Nikhil Vijay, Omkar, Harsh. Good answer kare. Very good. Calcitonin. Remember, it's a very, very important fact. Huh? Calcium balance of the body, calcitonin. Calcitonin. Okay, next. The reproduction in human being occurs through which type of fertilization? Reproduction in human being occurs through which type of fertilization? Internal, in vitro, external, ex vitro. Haan, aap pass ho jao fir. Come on. Chali, what is the answer?
इंटरनल फर्टिलाइजेशन, ठीक है, इट ऑकर्स थ्रू इंटरनल. इन विट्रियो आईवीएफ मतलब इन विट्रियो, एक्सटर्नल इन द टेस्ट ट्यूब, दैट इज वी कॉल इज टेस्ट ट्यूब बेबी. ओके चलो, सो लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. Leukoderma is a disease of. Leukoderma, it's a common sense laddu sawal. Come on, tell me the answer. Common sense laddu sawal. किसने कहा मैं गुस्से में हूं? हाँ, सिलेक्शन लेके आओ पहले. स्किन, ल्यूकोडर्मा मतलब व्हाइटनिंग ऑफ स्किन, ठीक है, मतलब अनइवननेस ऑफ द स्किन, ठीक है, जो व्हाइट हो जाती है उसे ल्यूकोडर्मा कहते हैं. ल्यूको देखो, ल्यूकाइट्स या फिर व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स में ही होते हैं, दैट वर्ड ल्यूकोडर्मा. नेक्स्ट, सो व्हाट इज द एटॉमिक नंबर ऑफ मॉलिब्डेनम? व्हाट इज मॉलिब्डेनम? इट्स अ वेरी फैक्चुअल क्वेश्चन. अच्छा, आपके लिए एटम बॉम्ब क्वेश्चन है. कम ऑन टेल मी. Come on, come on, come on. ठीक है, मॉलिब्डेनम कौन से टाइप का मेटल है, किसी को याद है कुछ? सो मॉलिब्डेनम इज अ एमओ, जिसका सिंबल होता है मॉलिब्डेनम. एक खास लास्ट के मेटल्स में है, एमओ इसका सिंबल है मॉलिब्डेनम. ओके, नो नो, इंपॉर्टेंट इन द सेंस रेयरली पूछा जाता है इसलिए. प्रेशर इनटू एरिया इज व्हाट? व्हाट इज प्रेशर एक्सर्टेड इनटू एरिया? थ्रस्ट, इनर्शिया, मोमेंटम, वॉल्यूम. प्रेशर इनटू एरिया इज, मॉलिब्डेनम इज नॉट एन एलॉय. एलॉय मतलब मिक्स ऑफ टू. चलिए बताइए, थ्रस्ट. सो व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ थ्रस्ट? थ्रस्ट इज इक्वल टू प्रेशर इनटू एरिया. ठीक है, एक्चुअली क्या होता है ना, जब आप जीके में आंसर करते हैं, आपके पास कम टाइम होता है, तो जब हम ये सेशन सुनते हैं एटलीस्ट वो याद रहता है. आप बहुत सारे इंफॉर्मेशन जब पढ़ते हो, ठीक है, इट इज वेरी पैसिव रीडिंग. अब कोई पढ़े तो होता नहीं है, वी हैव टू रीड राइट, बिकॉज यू हैव टू गिव एग्जाम. बट कुछ पार्ट मीन्स यू हैव टू यूज ऑल योर सेंस ऑर्गन्स, समटाइम्स सुनने से, कभी ले वीडियो देखने से, कभी पढ़ने से, यूज ऑल ऑफ देम, स्पेशली फॉर जीके याद रहने के लिए. देखो, सुनो, पार्टिसिपेट करो, गलत करो, जितना गलत करोगे वो सही होगा वहां पे, और कभी नहीं भूलोगे. ठीक है, सो चलो विद दिस लेट्स सी नेक्स्ट. मलेरिया इज अ लाइफ थ्रेटनिंग डिसीज एंड इज जनरली ट्रांसमिटेड थ्रू इन्फेक्टेड क्या? Also, आप मुझे बताएंगे मलेरिया इज कॉज्ड बाय व्हाट? बीज, फ्लाइज, मॉस्किटो, बर्ड्स. चलिए जल्दी जल्दी बताएं. एनाफिलीज फीमेल मॉस्किटो, एनाफिलीज प्रोटोजोआ. परफेक्ट प्रियंका, वेरी गुड. फर्स्ट थिंग, प्रोटोजोआ, याद रखिए, इट इज कॉज बाय प्रोटोजोआ एंड इट इज ट्रांसमिटेड थ्रू इन्फेक्टेड मॉस्किटोज. वेरी गुड. एनाफिलीज, एनाफिलीज एडिप्टिस, करेक्ट. एनाफिलीज मादा, ओके करेक्ट. वेणुगोपाल, अरुण, मनीश्वरी, प्रियंका, अर्जुन, नीतू, वेरी गुड, नाइस. जितने लोग उतने लाइक हो जाए, कम ऑन. सो लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. वेरी गुड, अच्छा पार्टिसिपेट कर रहे हैं आप. Next, the polymeric fiber used as a substitute for wool in making the synthetic blanket sweater is kya? कौन सा इनमें से sweaters woolen बनाने के लिए use होता है? It is what? ऑर्लॉन. ठीक है, मे बी आपको नहीं पता होगा, ये जो वुल है
देखो सभी में ओ है लेकिन वुल इट इज ऑर्लॉन, ऑर्लॉन। ये बहुत सारे क्या है, सिंथेटिक फाइबर्स है। दीज आर द सिंथेटिक फाइबर, नायलॉन, टेफलॉन। व्हाई द नेम ऑफ नायलॉन इज नायलॉन, ये सबसे पहला सिंथेटिक फाइबर है जो एक साथ न्यूयॉर्क और लंदन में बना खोजा गया था। इट वॉज सीन न्यूयॉर्क एंड लंदन एट अ टाइम, सो उसका नाम दिया है नायलॉन। और अचानक रेयॉन का नाम रेयॉन क्यों है, बिकॉज अचानक मतलब व्हेन दी साइंटिस्ट वो मेकिंग और सन रेज की वजह से वो चमका द सिंथेटिक फाइबर एंड दे दिस साइंटिस्ट कुड फाइंड आउट इट प्रॉपरली, हेंस उसका नाम रेयॉन है। ठीक है, अब टेफलॉन बाकी और मुझे नहीं पता, लेकिन नायलॉन और रेयन मुझे पता था इसलिए बता दिया। दीज ऑल आर सिंथेटिक फाइबर्स। तो स्वेटर्स और इसमें क्या यूज होता है, नायलॉन, सॉरी ऑर्लॉन, ऑर्लॉन। विच ऑफ द फॉलोइंग डिटरमाइंस द लस्टर ऑफ मेटल्स, मेटल्स का लस्टर किस पर से पता चलता है। धीरेन्द्र मारावी, कम ऑन, चलिए बोलिए बोलिए बोलिए। वेरी गुड प्रियंका, नाइस, आपने सही आंसर दिया है। फ्री इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। सो द लस्टर ऑफ द मेटल डिपेंड्स अपॉन फ्री, अगर वो ऑक्सीडाइज्ड हो जाए, एयर के साथ रिएक्ट हो जाए तो क्या होगा, रस्ट होता है, जैसे आयरन पे रस्ट होता है। इट इज डिपेंड्स अपॉन द फ्री इलेक्ट्रॉन्स। इट्स अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, याद रखिए। ठीक है, जैसे ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, सनलाइट जब इन पे पड़ती है तो दीज फ्री इलेक्ट्रॉन्स रिफ्लेक्टेड बैक, हेंस इट शोज लस्टर। अ कॉर्क्ड बॉटल फुल ऑफ वाटर व्हेन फ्रोजन विल ब्रेक। ओके, कॉर्क्ड बॉटल, ठीक है, पानी से भरी हुई कॉर्क लगी हुई। सी, ऐसा अच्छा सा ही आता था ना हमारी, जैसे आप निकालते होंगे, मतलब ये बॉटल नहीं है, ऐसा कैसी बॉटल निकाली पता नहीं मैंने, अरे वाह अच्छी निकली। सो दिस इज वॉट कॉर्क। ओके, ऐसे कॉर्क्ड बॉटल व्हेन फ्रोजन, मतलब ये जब पूरी तरह बर्फ से जम जाए तो ये फूट जाती है, क्यों। चलिए, वॉल्यूम इंक्रीज ऑफ द आइस, ओमकार, रुचिका, निंजा भाई, निंजा तोड़ी, कैसे चल रहा है, वेर इज एबी डिविलियर्स। इट इज वॉट द वॉल्यूम ऑफ द वॉटर इंक्रीजेस ऑन फ्रीजिंग, करेक्ट। कल हमने क्या देखा था, एनामोलस बिहेवियर ऑफ वॉटर। वॉट इज एनामोलस बिहेवियर ऑफ वॉटर, कौन से डिग्री पे एनामोलस होता है। यूजली वॉटर एक्सपांड ऑन हीटिंग एंड कॉन्ट्रैक्ट ऑन कूलिंग, लेकिन यहाँ पे एनामोलस बिहेवियर ऑफ वॉटर एट 4 डिग्री सेल्सियस वॉटर एक्सपांड ऑन कूलिंग बियॉन्ड 4 डिग्री, मतलब 3, 2, 1, जैसे ही 4 डिग्री क्रॉस करता है वो एक्सपांड होता है, तो बर्फ जो फ्रोजन है वो टूट जाती है। हेलो मैड्रिड, ओके क्रिस्टियानो रोनाल्डो, यू आर टेलिंग दैट हियर इज ओनली क्रिस्टियानो नॉट एबी डिविलियर्स। ओके ठीक है, एबी डिविलियर्स गए मैच खेलने। डिंग डिंग, अच्छा निंजा टॉडी, ओ ही गॉट सिलेक्टेड, ओ माय गुडनेस, दैट इज ओके, आईपीएल प्रिपरेशन। व्हाट इज द फुल नेम ऑफ आरएनए, चलो बच्चों वाला सवाल आपके लिए खास, टेल मी द आंसर फटाफट, कम ऑन। ओके रुचिका सिन्हा, यू आई विल काउंट यू, आप रांची में रहते हो क्या रुचिका, नो इन एसएससी, अच्छा अर्जुन कम ऑन आंसर, राइबो न्यूक्लिक एसिड। ओके राइबो न्यूक्लिक एसिड, व्हाट इज डीएनए, अच्छा बिहार, ओके कहाँ पे भी, अच्छा यू आर फ्रॉम बिहार, ठीक है ठीक है, बट स्टिल आई विल काउंट यू फॉर एमएसडी। डायऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड इज डीएनए। एसआई यूनिट ऑफ पावर ऑफ लेंस इज, पावर ऑफ लेंस का एसआई यूनिट क्या है, आंसर इज डायोप्टर, डायोप्टर, डायोप्टर इज द एसआई यूनिट ऑफ लेंस, पावर ऑफ लेंस एसआई यूनिट इज डायोप्टर। देखो इट इज नॉट अ टिपिकल क्वेश्चन, इसलिए याद रखना है इसे, लेंस डायो ऑप्ट, देखो ऑप्टिक्स होता है ना, ऑप्टिक्स, सो द की वर्ड द रूट वर्ड इज ऑप्ट, सॉरी सो द रूट वर्ड इज ऑप्ट, इसे आप याद रखना ऑप्टिक्स पर से, बहुत सी चीजें ऑलवेज रिमेम्बर, हमेशा कहीं ना कहीं से आपको जो टॉपिक है क्वेश्चन में कहीं ना कहीं आंसर छुपा होता है,
Why do two ice blocks join to form one block when pressed together? दो आइस ब्लॉक्स को प्रेस करने पर वो एक साथ क्यों बन जाते हैं? क्या होता है प्रेशर से? इट मींस व्हाट इज अ इंपैक्ट ऑफ प्रेशर? इंपैक्ट ऑफ प्रेशर इज मेल्टिंग पॉइंट ऑफ द आइस इज लोअर्ड व्हेन इंक्रीज्ड प्रेशर. ठीक है, मेल्ट लोअर होके इट गेट्स मेल्ट और वो एक ही हो जाते हैं. कोहेजन, so it is because of the melting point. Okay, the motion of planets, the motion around the sun is an example of what? ठीक है, जो सोलर सिस्टम में ये प्लैनेट का मोशन होता है अराउंड द सन इज सीन एज, इफ दिस इज अ प्लैनेट, सो इज एन एग्जांपल ऑफ रेक्टिलिनियर मोशन, पीरियोडिक, नॉन रिपीटेटिव, ऑसिलेटरी. वेरी वेरी इजी, लॉजिक से कर सकते हो. लेटमी से आप लोगों से कितने लोगों ने किया है? यस, दे आर आस्क. यस क्रिस्टियानो रोनाल्डो, दीज आर आस्क इन जी ए पार्ट, नॉट फिजिक्स. गुड इवनिंग आदर्श वर्मा, मेनी पीपल आर सेइंग आंसर टू. वेरी गुड, यू आर करेक्ट. व्हाई पीरियोडिक? पीरियोडिक मोशन वो होता है जो खुद को एग्जैक्टली उस टाइम इंटरवल के बाद रिपीट करता है, जैसे क्लॉक, राइट? एवरी 60 मिनट के बाद वो रिपीट करेगी. रेक्टिलिनियर मोशन, देखो नाम नाम में ही है, लीनियर, सो इट इज अ मोशन इन अ स्ट्रेट लाइन. ओके, नॉन रिपीटेटिव जो रिपीट नहीं करता है, एंड ऑसिलेटरी, यू नो द पेंडुलम. ठीक है, सो रेक्टिलिनियर इट इज पीरियोडिक मोशन. स्क्रब टाइफस इज अ डिसीज. स्क्रब टाइफस इज अ डिसीज कॉज्ड बाय फंगस, प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया, वायरस. बैक्टीरिया, ठीक है, सो इट इज बैक्टीरिया. स्क्रब टाइफस इज डिसीज कॉज्ड बाय बैक्टीरिया. विच एलिमेंट हैज मैक्सिमम प्रेजेंस इन द सन? हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, एर्गॉन, क्रिप्टॉन. ओहो, बर्ड में पाया जाता है. ओके, आईबी में भी थे. ओके, गुड गुड गुड. Come on, come on, come on. What is the answer? Hydrogen. Very nice. Perfect. Very good. Maximum presence. Almost 90%. हेपेटाइटिस इज अ, अब देखो हेपेटाइटिस के काफी प्रकार है, बीडी काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये है, फेटल है. हेपेटाइटिस क्या है? इज अ प्रोटोजोन डिसीज, फंगल डिसीज, बैक्टीरियल डिसीज, वायरल डिसीज. व्हाट इज इट? वायरल डिसीज. ठीक है, सो देर आर हेपेटाइटिस ए बी सी डी ई एंड एक्सेप्ट हेपेटाइटिस सी, सारे वैक्सीन प्रिवेंटेबल है, ऑल आर वैक्सीन प्रिवेंटेबल. ओके, एंड वायरल डिसीज. एन एसिड इज अ सब्सटेंस दैट कैन लूज अ प्रोटॉन इज कॉल्ड. ओके, एन एसिड इज अ सब्सटेंस दैट कैन लूज अ प्रोटॉन इज कॉल्ड. एरेनियस कंसेप्ट, ब्रोस्टन लॉरी कंसेप्ट, लेविस या यूसेनोविक कंसेप्ट. इट्स अ वेरी टेक्निकल क्वेश्चन. आता है तो ठीक है, नहीं आता तो कोई नहीं.
चलिए बताइए जल्दी। दे आर डिफरेंट कॉजेज यू नो, ए बी सी डी, डिफरेंट डिफरेंट डिसीजेस, इट विल टेक अ लॉट टू जस्ट डिसिफर हियर, एंड दे आर डिफरेंट एजेंट्स इज वेल, सो वी शुड नो अबाउट हेपेटाइटिस, इट इज वॉट कॉज्ड बाय वायरल, दैट इज ओके, इट्स अ वायरल डिसीज एंड द वन विच इज नॉट हैविंग वैक्सीन। आई थिंक आई नीड टू कंसल्ट टू अ डॉक्टर फॉर द गेटिंग एग्जैक्ट डिफरेंसेज। ओके थैंकफुली आई शुड नॉट हैव एनी चांस टू बिकॉज ऑफ दिस। Bronsted Lowry concept, ठीक है? An acid is a substance. What is this? Lose a proton. What is HCl? तो हम acid कैसे पहचानते हैं? H, okay? OH base. So see whatever this reaction, proton can lose a proton. That the concept is what Bronsted Lowry concept. Not so important. इतना deep नहीं आए. Hydrargyrum is a Latin name for. Hydrargyrum is a Latin name for what? Mercury, lead. Silicon copper. Hydrargyrum is a Latin name for hope never. Yeah, exactly. Levis, very good, Sarika. You're answering really nice. Good, good, good. Arun Keshav is answering or not? Arun bhag jata hai beech mein se class mein se. I know. Bas, in the next class tell Arun ma'am ne aisa kaha tha. Mercury. Theek hai? So mercury. Hydrargyrum is the Latin. See, Hg. Why we write Hg for mercury? Because the, see, exam में आ सकता है हाँ Hg हमें symbol तो पता है mercury का, but उसका name क्या है? Hydrargyrum, ये है everyday chemistry. Everyday, ऐसे normal simple question आएंगे. Hydrargyrum. उसी तरह, what is Fe? What is Fe? कौन सा element है ये? Fe? हाँ अरुण भाग गया, मुझे पता है वो आता है और भाग जाता है. अच्छा अरुण इज देयर. आयरन. ओके दिस इज फेरम. करेक्ट फेरम. एंड विच इज द लैटिन नेम और ओल्ड नेम फॉर आयरन. वेयर इज द नीफे लेयर? टेल मी वेयर डू वी फाइंड नीफे लेयर. व्हाट इज नीफे? Okay, which of the following elements has the heaviest stable isotope? Heaviest stable isotope. Lead, uranium, calcium, none of the above. Chalo, chalo, chalo. Very good. Nickel and ferrum. Kahan pe milta hai wo? Where is core? Very nice. Aap mere hi student ho sab log. Very nice. Kahan pe? Earth ke core mein milta hai. Maine hi padhaya na? Good, good. लेड, ठीक है. पीवी हेवीएस्ट स्टेबल आइसोटोप. ऐसे थोड़े फैक्चुअल ऐसे क्वेश्चन आते हैं जीके में, जीए में सिंपल से प्यारे से, बट आपको 50 मार्क्स देते हैं इसीलिए हम इतनी प्रैक्टिस कर रहे हैं, है ना अरुण? ओके सो वी हैव सम क्वेश्चंस बट लेट मी शो. फिट आउट ऑफ इट. और आप मेरा नाम यूज कर सकते हैं, मेरा नाम तो जानते ही है प्रियंका. ये आपको टेस्ट बुक के किसी भी कोर्स पे 20% डिस्काउंट दिलाएगा. 20% डिस्काउंट. ओके किसी भी कोर्स पे यू कैन अवेल दिस कोर्स और इवन शेयर विद योर फ्रेंड्स, ब्रदर, सिस्टर, एनीवन. ओके तो चलो चलते हैं अगले सवाल की ओर. द डिसीज विच इज नॉट ट्रांसमिटेड फ्रॉम पर्सन टू अनदर पर्सन इज वॉट? कौन सा कम्युनिकेबल डिसीज नहीं है? चलिए जल्दी. हाँ हाँ क्यूट नेम. ओके थैंक यू सो मच क्रिस्टियानो रोनाल्डो. यूज भी कर लेना, दैट इज हेल्पफुल एज वेल. नो नो नो
यस यस, मेरी क्लास की थोड़ी बस टाइम ही आप देख लीजिए, टाइम कभी 5:30 रहता है, कभी 1 PM रहता है, ठीक है? बट आप जस्ट अगर आप बेल आइकन पे क्लिक करेंगे तो आपको मेल आ जाए, मैसेज आ जाएगा, बाकी सबको मैसेज आता है ना। चलो, तो विच इज नॉट ट्रांसमिटेड इज सिरहोसिस। सिरहोसिस ऑफ लीवर कैसे ट्रांसमिट होगा? जो इंसान दिन रात पीता रहता है उसे ही होता है। क्या पीता रहता है? क्वार्टर। किसका? यू नो दैट। ओके, सो सिरोसिस ऑफ लिवर इज बाय अल्कोहलिज्म। सो ये इट इज नॉट ट्रांसमिटेबल, ये कोई कम्युनिकेबल नहीं है, बट ट्रांसफरेबल डेफिनेटली है, ठीक है? बिकॉज कंपनी मैटर्स। ओके, ठीक है, जस्ट किडिंग, रिमेंबर द थिंग, सिरोसिस ऑफ लिवर। गेटिंग मी गाइस? ओके, समझ गए, सब होशियार बच्चे हैं बिल्कुल, ठीक है? चलो, आखिरी के 3 सवाल, लास्ट 3 क्वेश्चंस, ऑल गेट रेडी। व्हाट इज द रीजन फॉर यूज ऑफ सोडियम थियोसल्फेट इन फोटोग्राफी? नहीं किया क्या? आज जाके यूज कर लेना, केमिस्ट्री भी कितनी मजेदार होती है ना। सोडियम थियोसल्फेट फोटोग्राफी में क्या करता है? मुझे तो नहीं पता, आपने अपने HSC में सच में एक्सपेरिमेंट्स किए क्या? बट मैंने जरूर किए थे, इवन फाइनल में भी मैंने, व्हाट एवर आई गॉट, आई डिड एक्सपेरिमेंट विद केमिस्ट्री, देन फिजिक्स, एंड मैं फाइनल एग्जाम पेपर ऑल्सो लाइट लगा था, एक्सटर्नल वॉज वेरी हैप्पी। ओके, सो बताइए सोडियम थियोसल्फेट क्यों यूज होता है? ओके, यस, सिफिलिस। ओके, ओ माय गुडनेस, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, यू स्टार्ट प्लेइंग फुटबॉल। एबिलिटी टू फॉर्म कॉम्प्लेक्शन, ठीक है? सो जस्ट हैव अ लुक एट इट क्विकली। ओके, पीएसएन, दैट इज अ पीएसएन, दैट इज व्हाट सिफिलिस कहाँ है? ओके, सिफिलिस इज अ बैक्टीरियल डिसीज, पेनिसिलिन से क्योर होता है, इट्स अ बैक्टीरियल डिसीज बिकॉज ऑफ द सेक्सुअल कॉन्टैक्ट, एंड दैट इज पेनिसिलिन से वो क्योर होता है। एबिलिटी टू फॉर्म कॉम्प्लेक्शन। नाउ नेक्स्ट, लास्ट 2 क्वेश्चन, चलो जल्दी। विच पार्ट ऑफ द ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम हेल्प्स द एम्ब्रियो गेट इट्स न्यूट्रिशन फ्रॉम द मदर्स ब्लड, इवन फ्रॉम द ब्लड, यू नो? सो मदर्स ब्लड सिपी, सो विच इज दैट एक्चुअली, प्लेसेंटा, फेलोपियन ट्यूब, यूटेरस या कर्विक्स और सर्विक्स? चलो जल्दी। ओके, थैंक यू, थैंक यू। अरे माय गुडनेस, हाँ ऐसा कुछ नहीं है। ओके, थैंक यू हाइफा टेक्नोलॉजी, आपका नाम क्या है? कम ऑन कम ऑन, फटाफट आंसर। व्हाट इज द आंसर? कम ऑन, चलो आंसर इज प्लेसेंटा। प्लेसेंटा द ट्यूब, ओके, थ्रू दैट इट गेट्स न्यूट्रिएंट्स, याद रखिए प्लेसेंटा। नाउ आज का आखिरी सवाल, कम ऑन ऑल ऑफ यू। अच्छा, प्रीतम यादव जी, ओके, प्रीतम, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, प्रियंका, अर्जुन, नीतू, सानिध्य शुक्ला। सानिध्य जी आए हैं क्लास में, गुड। तो चलिए लेट्स स्टार्ट द लास्ट क्वेश्चन, टुडेज लास्ट क्वेश्चन, ये रहा आपके सामने। द सब्सटेंस दैट इज कोटेड ऑन प्लास्टिक टेप इन टेप रिकॉर्डर्स, टेप रिकॉर्डर में प्लास्टिक टेप पे जो होता है वो कोटेड, व्हाट इज इट? जिंक ऑक्साइड, मैग्नीशियम ऑक्साइड, आयरन सल्फेट, आयरन ऑक्साइड? कम ऑन, कम ऑन, कब कोई फेवरेट एंड ऑल ऐसा नहीं होता। अच्छा, तरुण, नो नो, आई हैव नॉट कंडक्टेड एनी बायोलॉजी का लेक्चर, आई कंडक्ट जीके के लेक्चर्स, जीके एंड जीएस, जनरल स्टडीज, इन विच हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी, ठीक है? नाउ दिस इज अ एमसीक्यू सीरीज विच वी आर कवरिंग ऑल। नाउ टुमारो एंड डे आफ्टर टुमारो वी विल बी हैविंग क्लास फॉर पॉलिटी। सो द आंसर इज आयरन ऑक्साइड, FeO, ठीक है? दैट इज कोटेड ऑन द प्लास्टिक टेपर। ये क्या है? एवरीडे लाइफ केमिस्ट्री है, राइट? एवरीडे थिंग, हम हर दिन यूज करते हैं, बस हमें पता होना चाहिए क्या होता है, राइट? सो आयरन ऑक्साइड इज यूज। समझा सभी को? हैव यू अंडरस्टूड? ओके,
ओके, यू कैन इम्प्रूव योर इंग्लिश बाय रीडिंग द न्यूज़पेपर, सिंपल सिंपल न्यूज़पेपर। और आज तो कितने सारे एप्स आते हैं जहां पे वहीं पे उसका मीनिंग लिखा होता है, और उन शब्दों को आप यूज कीजिए, एटलीस्ट 5 सेंटेंसेस को यूज कीजिए, ठीक है? सो दिस इज ऑल अबाउट फॉर टुडे, वी हैव ऑलमोस्ट कवर 40+ क्वेश्चंस इन साइंस 2। कल हम मिलेंगे पॉलिटी, मोस्टली हमारा टाइम 5:30 ही होगा, 5:30 PM। अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना, बहुत इंपॉर्टेंट और आसान पॉलिटी, ये आपको बहुत सारे मार्क्स दिला सकता है, डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है? शेयर विद योर फ्रेंड्स एंड डोंट फॉरगेट माय नेम प्रियंका। टेक्स्ट बुक के किसी भी कोर्स पे आपको मिल सकता है 20% डिस्काउंट। सो गाइस, अमोल, अरुण, नीतू, ऑल ऑफ यू, डू नॉट फॉरगेट टू अटेंड माई क्लास टुमारो। वन न्यूज पेपर आई विल ऑलवेज सजेस्ट, दिस इंडियन एक्सप्रेस। हाँ, बुक्स भी पढ़ सकते हो आप, बट न्यूज पेपर फॉर जनरल नॉलेज ओके। बापरे, ओके मैम छोड़ के मत, ओके भाई मैं कहाँ जा रही हूँ, अभी तक तो मेरे चांद पे कोई बुकिंग नहीं हुआ है। एटीसी क्लास का अपडेट जैसे ही आ जाएगा देंगे। ओके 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 ओके, थैंक यू, चलो बाय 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 बाय, सी यू टुमारो, बाय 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 बाय, चलो ठीक है, बाय।